बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मानसून बारिशों के ताकतवर सिस्टम के बायस मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में मानसून की तूफ़ानी बारिशों के सिलसिले वक्फे से जारी हैं, जो आने वाले मज़ीद कितने दिन जारी रहेंगे, बड़ी अपडेट के साथ हाजिर हूँ। एक मौसमी डॉक्टर हनीफ की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान मुसलसल मानसून बारिशों के तूफ़ानी सिलसिले कराची समेत सिंध के ज़्यादातर इलाकों में 31 अगस्त तक वक्फे से जारी रहेंगे। ताहम इस दौरान बहुत इलाकों में सैलाबी सूरत-ए-हाल पैदा होने का खतरा है, जबकि मानसून बारिशों के ताकतवर सिस्टम के बायस आने वाले मज़ीद 1 से 2 रोज़ के दौरान कराची, हैदराबाद, बदीन, ठट्टा, थरपारकर, नगर पारकर, उमरकोट, मिट्टी, इस्लामकोट, छाछड़ो, सांगड़, नवाबशाह, मोरो, नौशहर फिरोज, कंडियारो, दादू, कमर, शहदादकोट, पनवाकिल, खैरपुर समेत सिंध के जनूबी मगरबी इलाकों में 200 से 500 मिलीमीटर तक और बाज़ इलाकों में 500 मिलीमीटर से ज़्यादा शदीद खतरनाक बारिशों के सिलसिले वक्फे से जारी रहेंगे, जबकि इस दौरान सिंध के तमाम इलाकों में सैलाबी सूरत-ए-हाल पैदा होने का खतरा है। जबकि इसी दौरान सुबह सिंध के दीगर इलाकों, बलूचिस्तान, पंजाब, खैबर कश्मीर, गिलगित-बल्तिस्तान समेत मुल्क के दीगर इलाकों में मुख्तलिफ मकामात पर कहीं 50 से 100 मिलीमीटर और बाज़ इलाकों में 100 से 200 मिलीमीटर तक शदीद बारिशों के बायस है। जबकि इस ताकतवर सिस्टम के ज़ेरे असर सबसे ज़्यादा खतरा कराची समेत सिंध के जनूबी वस्ती इलाकों में शदीद तरीन बारिशों की सूरत में हो सकता है। ताहम इस दौरान बात करें तफसीलात के मुताबिक आने वाले 48 से 72 घंटों के दौरान कराची, हैदराबाद, बदीन, ठट्टा से लेकर सक्कर, लालकलां, जोकाबाद, दादू, नवाबशाह तक सुबह सिंध के तकरीबन तमाम 100% इलाकों, लसबेला समेत बलूचिस्तान के बहुत से इलाकों में और रहीम यार खान, बावलपुर, मुल्तान, डीजी खान, लिया, बक्कर से लेकर साहिवाल, फैसलाबाद, मियांवली, सरगोदा, लाहौर, नारवाल, सियालकोट, गुजरांवाला, गुजरात, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खेतों पटवार समेत पंजाब के तकरीबन तमाम इलाकों, कश्मीर, गिलगित-बल्तिस्तान और पेशावर, मर्दान, सवाबी, हरीपुर, बन्नू, क्वार, डेरा इस्माइल खान समेत खैबर के ज़्यादातर इलाकों में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश का इम्कान है।